सब्सक्राइब कीजिए भारत योगी को, बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले हेल्थ वीडियो पाने के लिए। आप सभी मित्रों को नमस्ते, जय श्री राम, जय आर्यवर्त। दोस्तों, पिछली कई वीडियो में और वैसे भी कमेंट पर काफ़ी व्यक्ति पूछते रहते हैं कि मेरा गला बैठा रहता है, मैं क्या करूं, गले के लिए क्या करूं, और समस्या बनी रहती है, हल्की हल्की खांसी बनी रहती है। मान लीजिए आप कुछ व्यायाम नहीं कर सकते ज़्यादा, या फिर कुछ औषधि नहीं ले पा रहे हैं। ऐसी कौन सी चीज़ है, आखिर ऐसा कौन सा तरीका है जिसके द्वारा हम काफ़ी आसानी से जो गले की समस्या है ना उसको दूर कर सकते हैं, काफ़ी आसानी से आप दूर कर सकते हैं। दोस्तों देखिए, यदि हम रोग को शुरुआत में ही दबा दें, शुरुआत में ही ख़त्म कर दें तो बिल्कुल ही अच्छा रहेगा। दबा दे, हटा दीजिए, बिल्कुल ही जड़ से ख़त्म कर दें, क्योंकि किसी चीज़ को दबाना सही नहीं होता, उसको जड़ से ख़त्म कर देना सही होता है। यदि हम उसको शुरुआत में जड़ से ख़त्म कर दें तो रोग बढ़ेगा ही नहीं, और आगे रोग बढ़ा ही नहीं तो समस्या इतनी अधिक होंगी ही नहीं। हम लोग, समस्या क्या हो जाती है हमारे साथ में कि हम छोटी मोटी दिक्कत होती है ना, सोचते यार हो जाएगी ठीक, कोई बात नहीं, और फिर ज़्यादा बढ़ जाती है। तब कई दिन दवाई लेते हैं, नहीं ठीक हो पाती है। काफ़ी सारे रोग भी ऐसे हो जाते हैं, बस ठीक ही नहीं हो पाते हैं। और ख़ास तौर से खांसी की मैं बात कर रहा हूँ, जो सर्दी का मौसम चल रहा है, सर्दियों में खांसी का आम समस्या बनी रहती है। तो आप यदि योग व्यायाम करते हो, जो आज मैं आपको छोटा सा व्यायाम बताऊँगा, वो यदि आप जोड़ दें तो गारंटी है निश्चित रूप से आपका गला नहीं बैठेगा, ना ही आपका गला खराब होगा, और आपको थायराइड की समस्या है वो भी आपकी ठीक होगी। बहुत ही अच्छा व्यायाम है ये। दोस्तों, सबसे पहले वही बात मैं आपको कहूँगा कि इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना, लाइक कर देना, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लेना, ताकि ऐसी वीडियो और ऐसी लाभदायक वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। अब देखिए दोस्तों, आपको करना क्या है। क्या तो आप बिल्कुल शांत होकर कमर गर्दन सीधी करके बैठ जाइए, या फिर आप इसको खड़े होकर भी कर सकते हैं। आपको हमारा जो गला है ना, ये यहाँ से आवाज़ निकालनी है ऐसे। पहले इसको आराम से करेंगे थोड़ा सा, जैसे कि गले से हमें श्वास हम अंदर लेके तो टकराते हुए जाएगा, तो इस प्रकार से पूरा खींचना है और पूरा अंदर तक जाएगा। शुरुआत में आपको थोड़ी खांसी भी आ सकती है, लेकिन धीरे धीरे लगातार अभ्यास करने के बाद में आपको खांसी भी नहीं आएगी। और यकीन मानिए, आपका जो ये यहाँ का स्वर यंत्र है, जो भी यहाँ का सिस्टम है, जो भी यहाँ की मांसपेशियाँ हैं, नसें हैं, उनमें रक्त संचार बहुत ही बढ़िया होगा और कोई रुकावट उसमें नहीं रहेगी। आप बिल्कुल स्वस्थ अनुभव करेंगे, आपका स्वास्थ्य बहुत ही अच्छा हो जाएगा। ठीक है ना दोस्तों। तो ये आप क्या कीजिए, साथ में गर्दन का जैसे एक नॉर्मल सूक्ष्म व्यायाम होता है, गर्दन को पहले आराम से ऊपर ले गए, फिर नीचे ले आए, फिर ऊपर ले गए, फिर नीचे ले आए, फिर इधर, फिर इधर, फिर इधर, फिर इधर, फिर इसको गोल घुमाया, फिर इसको वापस घुमाया। मतलब मैं तो खैर थोड़ा आपको जल्दी करके दिखा रहा हूँ, जल्दी आपको करना नहीं, आराम आराम से करना है। इस प्रकार से यदि आप करेंगे तो निश्चित बात है आपको सर्दी में खांसी बिल्कुल भी नहीं होगी। ये बहुत ही अधिक उपयोगी व्यायाम है आपके गले के लिए, गले की मांसपेशियों के लिए बहुत ही अच्छा व्यायाम है। इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कर देना, ताकि अधिक से अधिक व्यक्ति तक महत्वपूर्ण खबर पहुँचे, ताकि उनकी भी ये जो गले की समस्या है खासकर सर्दियों में दूर हो सके। और यदि आप नियमित रूप से कर पाएँ तो आपका गले की ऐसी समस्या कुछ भी होगी नहीं। तो उम्मीद है कि आपको आपके सवालों के जवाब मिल गए होंगे, जिन भाइयों ने मुझसे पूछा था। और कमेंट में आप और भी कुछ पूछ सकते हैं किसी आसन व्यायाम के बारे में। मुझे जानकारी जिस प्रकार होगी मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा, समझाने का प्रयास करूंगा। और ठीक है दोस्तों, नमस्ते, जय श्री राम। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ में।